ओह माय गॉड। ओहो ये सब मोबिन को देख रहा है सब। उसने वो साउंड मॉडिफाइड किया है और प्लस डीवी किलर खोल दिया है, तो इसका वजह से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है क्या। के डार ले रे बसी पर्छ रे बसी के डार। तो गाइज अभी हम लोग यहाँ से निकल रहे हैं। यहाँ पे फ़ोटो वीडियो वगैरह सब हो गया। थोड़ा देर लगभग हाफ आवर से थोड़ा ज़्यादा हुआ। अभी एमटी चला है मेरा बाइक में, तो साउंड ही नहीं है लग रहा है। ओहो ओह माय गॉड। लोग सब तो देखते रह जाता है यार, ये बाइक निकलता है तो। टायर में थोड़ा कीचड़ लगा हुआ है, इसीलिए टर्निंग में थोड़ा आराम से ही निकलना पड़ेगा। ओहो ये सब मोबिन को देख रहा है सब। अभी आने टाइम में यहीं पे मेरा वो टायर स्लिप हुआ था, झंडे गिरने लगे थे। मीठो रिएक्शन मीठो। कस्तो डराउने गरी साउन्ड निस्किन्छ क्या।
ल म पनि क्रस भइहाल्छु तब हेर्छ यसरी। एक्चुअल में बाइक का स्पीड ज़्यादा नहीं होता है, वो उसने वो क्या ऑलरेडी वो लगा मॉडिफाइड किया है, तो क्या बोलता है उसको, ब्लैक आई डोंट नो, ऑलरेडी उसने वो साउंड मॉडिफाइड किया है और प्लस डीवी किलर खोल दिया है, तो इसका वजह से बहुत ज़्यादा साउंड आ रहा है क्या। एक्चुअल में बाइक ज़्यादा स्पीड नहीं होता है और साउंड से बहुत ज़्यादा क्रिएट होके आता है क्या। All torn. केटाहरूले हेरेपछि पर्छ, हेरेपछि केटाहरूले त। म पनि अरूलाई हेरेको यस्तै हुन्थ्यो। साउन्ड नै त्यस्तै छ बाइकको, झन् बाइक पनि यस्तो मोडिफाई हानेको छ, हेरेपछि के भन्छ आँखा हटाउन मन लाग्दैन बाइकबाट। बच्चाहरू त कस्तो क्युरियोसिटी क्या। ए मागड कस्तो क्या ऊ त्यहाँ बाइकको टायरबाट म माथि आइरहेछ त्यहाँ छिटा। तो अभी हम लोग आ गए हैं आखा। जाऊँ न त खाम, भूख लागिरहेछ। तो अभी हम लोग यहाँ पे आखा बाज़ार में जाके चटपटे खाएंगे। भूख लग रहा है क्या, हमको भूख लग रहा है। उसके बाद अपना अपना घर। पागल हुन्छन् यार मान्छेहरू बाइक हेरेपछि त। यहाँ चटपटी खाने सब हेरिरहेछन्।